आइए आज जानते हैं फॉरेन से सामान हमारे देश में कैसे आते हैं और वह आपके घर तक कैसे सेफली पहुंचाए जाते हैं। पानी जहाज में ऐसे बड़े बड़े डब्बे आपने जरूर देखे होंगे जिसे कंटेनर कहते हैं। फॉरेन से सामान इन्हीं कंटेनर्स में आते हैं। आइए इसे और भी करीब से जानते हैं। यह कंटेनर जनरली 20 या 40 फीट के होते हैं जो कि पूरी तरह मेटल के बने होते हैं। किसी क्रेन के हेल्प से इन कंटेनर्स को शिप से पोर्ट में उतार लिया जाता है। उसके बाद इसे किसी टेलर पर लोड कर रोड से वेयर हाउस तक पहुंचाया जाता है। वेयर हाउस में इसे किसी क्रेन के माध्यम से उतारकर सारा सामान सेफली निकाल लिया जाता है। फिर ऑफलाइन या ऑनलाइन माध्यम से यह सामान सेफली आपके घर तक पहुंचाया जाता है। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर करें और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्टे सेफ।